हेलो फ्रेंड्स, शारदा डिजाइन पॉइंट में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको पर्दा धुलने की एक ट्रिक बताऊंगी कि वॉशिंग मशीन में पर्दे किस तरह से धुलें जिससे इनके ये छल्ले ना निकले। अगर हम सबको इस तरह से ऐसे डाल देते हैं तो छल्ले निकलने का डर रहता है। इसके लिए हमें क्या करना है, इस तरह का एक कबरबंद लेना है। इस तरह की आप डोरी भी ले सकते हो, ये मजबूत सी लेनी है। पतली डोरी नहीं, मोटी सी लेनी है, थोड़ी बड़ी। इस तरह से इसको इस तरह से कर लेंगे। इधर से ऐसे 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 और ऐसे। अब इसको हम कस के इसमें एक गांठ लगाएंगे इस तरह से। ये इस तरह का हो जाएगा। अब हम इसको इस तरह से वॉशिंग मशीन में डाल सकते हैं और इससे ये खराब भी नहीं होंगे और हमारा पर्दा आसानी से धुल जाएगा। अब मैं आपको दिखाती हूँ ये धुलने किस तरह से हैं वॉशिंग मशीन में। इसको इस तरह से 10 मिनट तक चलाना है। अब इसको हम निकाल लेंगे। इसी तरह से हम एक एक करके सभी पर्दों को धो लेंगे। फिर साफ पानी निकाल करके
ड्रायर में सुखा लेंगे।